दोस्तों यहाँ जो भी इस चैलेंज को जीतेगा उसको मिलेगा सुपर बाइक। इस चैलेंज में आपको इन खूंटों के बीच रखी हुई चीज को बिना खूंटों को टच किए टायर से गिराना होगा, और अगर इन खूंटों को टायर टच हो जाता है तो आप इस चैलेंज को हार जाते हो। इस चैलेंज में बहुत लोग भाग लेते हैं मगर कोई भी इस चैलेंज को जीत नहीं पाता। अब आती है रामू नाम के लड़के की बारी। वह बहुत गरीब, उसे बाइक की बहुत जरूरत है। वो टायर को धक्का देता है। रामू इस चैलेंज को पूरा करे उसे पहले आप भी अपनी फैमिली से प्यार करते हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और रामू इस चैलेंज को जीत जाता है।